एक गाय और लड़की खेत में काम कर रही थी। अचानक लड़की को खेत में एक कछुआ दिखाई दिया। वो कछुए को घर ले गई और झूले वाले तालाब में डाल दिया। चंद दिन बाद गांव में खौफनाक सैलाब आया और सब कुछ तबाह हो गया। तभी कछुआ देव हैकल शक्ल इख्तियार करके गांव वालों को अपनी पीठ पर बिठाकर महफूज पहाड़ी जगह पर ले गया। ये मंजर देखकर लड़की रोने लगी। किसी ने चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ना किया।